होगा अगर कोई व्यक्ति एरोप्लेन के इंजन के अंदर आ जाए। तो दोस्तों ये घटना रियल में हो चुकी है। साल 2015 के सितंबर महीने में एक एरोप्लेन में कुछ खराबी आ जाती है, तभी उस प्लेन को चेक करने के लिए कुछ टेक्नीशियन को बुलाया जाता है और फिर सभी टेक्नीशियन उस प्लेन को चेक करने लगते हैं। तभी एक शार्प के सिग्नल को पायलट एरोप्लेन को स्टार्ट करने का संकेत मान लेता है और उस प्लेन को स्टार्ट कर देता है। लेकिन दूसरी तरफ टेक्नीशियन अभी भी उस प्लेन की जांच कर रहे होते हैं और फिर जैसे ही एक टेक्नीशियन उस एरोप्लेन के इंजन के पास से गुजरता है, तभी 5 लाख आरपीएम से चल रहा इंजन उस टेक्नीशियन को अंदर खींच लेता है और उस टेक्नीशियन के हजारों टुकड़े कर देता है।